कभी कभी घर से बाहर निकलना सिर्फ घूमना नहीं होता, बल्कि खुद को फिर से खोजने की एक यात्रा होती है। जब तुम पहाड़ की ओर जाते हो तो ऊंचे ऊंचे पर्वत तुम्हें सिखाते हैं कि चाहे कितने भी तूफान आए, अपनी जगह अडिग कैसे खड़ा रहा जाता है। जब तुम बहती हुई नदी को देखते हो तो वह धीरे से कहती है, रुकना मत, जो रुक गया वह सड़ने लगता है, बहते रहो, आगे बढ़ते रहो। जब तुम घने जंगलों में जाते हो, पक्षियों की आवाज़ सुनते हो, पत्तों की सरसराहट महसूस करते हो, तब एहसास होता है कि प्रकृति बिना शब्दों के भी कितना कुछ कह देती है। उगता हुआ सूरज हर सुबह कहता है, कल चाहे कितना भी अंधेरा रहा हो, आज फिर से शुरुआत की जा सकती है। और डूबता हुआ सूरज यह सिखाता है कि हर अंत के बाद एक नई सुबह का जन्म लेती है। झरनों से गिरता पानी हमें याद दिलाता है कि सुंदरता शोर में नहीं बल्कि निरंतर बहने में है। खुले आकाश को देखो, उसकी कोई सीमा नहीं। वह कहता है, अपने सपनों पर सीमाएं मत लगाओ। उड़ते हुए बादल बताते हैं कि जीवन में कुछ भी स्थायी नहीं है, दुख भी गुजर जाएगा, सुख भी गुजर जाएगा। ठंडी हवा जब चेहरे को छूती है तो ऐसा लगता है जैसे प्रकृति स्वयं कह रही हो, कुछ देर अपने बोझ मुझे दे दो, तुम बहुत थक गए हो। समुद्र की लहरें किनारों से बार बार टकराती है लेकिन हार नहीं मानती। वे सिखाती है असफलता सिर्फ एक और प्रयास करने का निमंत्रण है। रात के आकाश में चमकते सितारे कहते हैं, अंधेरा जितना गहरा होगा, चमकने का अवसर उतना ही बड़ा होगा। और चांद, वह तो अधूरा होकर भी सुंदर दिखना सिखाता है। वह कहता है, पूर्ण होने का इंतजार मत करो, अभी जैसे हो वैसे ही खिलो। इसलिए कभी कभी अपनी कमाई, अपने कर्ज, अपनी चिंताओं और भागदौड़ से कुछ समय निकालो। जाओ, किसी नदी के किनारे बैठो, किसी पहाड़ को निहारो, किसी जंगल में टहलो, बारिश के बूंद को अपने ऊपर गिरने दो, सूर्योदय देखो, सूर्यास्त देखो, पक्षियों की गीत सुनो। क्योंकि इंसान सिर्फ रोटी से नहीं जीता, उसे खुला आकाश चाहिए, उसे बहती नदियाँ चाहिए, उसे मिट्टी की खुशबू चाहिए, उसे पेड़ों की छाया चाहिए, उसे प्रकृति चाहिए। क्योंकि जब इंसान प्रकृति से दूर हो जाता है तब वह धीरे धीरे खुद से भी दूर हो जाता है। दुनिया की सबसे बड़ी दौलत बैंक बैलेंस नहीं, बल्कि वह पल है जब तुम किसी पहाड़ की चोटी पर खड़े होकर गहरी सांस लो और महसूस करो कि मैं जीवित हूँ और यह संसार कितना सुंदर है।